الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم وقال الله في مقام آخر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر صدق الله العظيم وعن علي رضي الله عنه قال أبا إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فقلت ما المخرج منها يا رسول الله قال كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم وهو الفصل ليس بالهزل من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى من غيره أضله الله وهو حبل الله المتين وهو ذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتمس به ألسنة ولا يشبع به منها العلماء ولا يخلق على كثرة الرد ولا تنقض عجائب وهو الذي لم تنتهي الجن إذا سمعته حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولم نشرك بربنا أحدا من قال به صدق ومن عمل به العجر ومن حكم به العدل ومن دعا إليه فهو هدي إلى صراط مستقيم میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں سب سے پہلے تو اللہ رب العزت کا شکر ہم سب پر واجب ہے کہ اس نے ہم سب کو ایک محتم بشان فرائض کے لیے آج کا دن ہمیں عطا فرمایا ہے۔ کل ہی ہم نے حدیث میں پڑھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ روشن دن اور روشن رات، یعنی اللہ کے نبی نے جمعہ کے دن کو جو نام دیا ہے وہ تو یوم الجمعہ ہے، وہ الگ ہے، الگ سے نام روشن دن، یعنی یہ چمکتا ہوا دن ہے۔ اس دن میں اللہ رب العزت اپنے گنہگار بندوں پر عذاب نہیں ڈالتا، یہ ہے اس دن کی خاصیت۔ تو اللہ نے ہمیں یہ دن عطا فرمایا ہے ایک محتم اور ایک عظیم فرائض کی تکمیل کے لیے، اور اس سے بڑا احسان یہ ہے کہ اس نے ہم جیسوں کو اس فرائض کی تکمیل کو پورا کرنے کے لیے ہمیں شرکت کی سعادت عطا فرمائی ہے۔ یوں تو مسلمانوں کا ہر کام سنجیدگی کے ساتھ ہوا کرتا ہے، مسلمانوں کا ہر کام مقصد کے ساتھ ہوا کرتا ہے، مسلمانوں کا کوئی بھی کام غیر سنجیدہ اور بے مقصد نہیں ہوتا، بلکہ مسلمانوں کا تو ہر کام سنجیدگی والا اور مقصد کے تحت ہوتا ہے۔ اسی لیے آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ کی نماز کے لیے اللہ نے جب ہمیں بلایا تو آ کر اور یوں ہی جانے کو نہیں کہا، بلکہ آ کر اس جمعہ کے بدلے میں کیا ملے گا اس کا مقصد بتایا کہ ذالکم خیر لکم، کہ تم تمام دنیا کو چھوڑ کر تم جس کنڈیشن میں ہو، جس حالت میں ہو، تمام چیزوں کو تم چھوڑ کر اللہ کے ذکر کی طرف چلو گے، ذالکم خیر لکم، تو یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا، اس سے تمہیں کیا ملے گا، لعلکم تفلحون، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو ہر چیز کا ایک مقصد ہے، ہر چیز کے لیے اللہ رب العزت نے مقصد بتلایا ہے۔ تو مسلمانوں کا کوئی بھی کام بغیر مقصد کے،
गैर संजीदगी वाला नहीं होता, बल्कि मुसलमानों का हर काम तो बा मकसद और संजीदगी के साथ हुआ करता है। जी, पिछले हफ्ते जो मुफ्ती साहब ने बयान किया था, उन्होंने कहा था जाते जाते कि मौलाना यहाँ पर जो लोग बैठे रहते हैं ये सुनते कम हैं और मुराकबे ज़्यादा करते हैं। ये क्या करते हैं, सुनते कम हैं, उनकी नज़रें नीची ज़्यादा रहती हैं, लिहाजा इस पर भी थोड़ी सी बात की जाए। तो मैं आपसे यूँ कहूँगा कि जब बात करने वाला आपके सामने हाजिर हो और मकसद के तहत हाजिर हो, बात करने वाला बाज़ दफ़ा कई किताबों को खंगाल कर आपके पास आता है और मकसद को लेकर आता है, तो आपका भी ये फरीज़ा बनता है कि आप बात के मकसद में शरीक हों। आप क्या हों, उस बात के मकसद में शरीक हों। वरना हकीकी बात ये है, सच्ची बात ये है कि अब हम मुसलमानों के पास गैर संजीदगी के काम करने का वक्त ख़त्म हो गया। जी, अब गैर संजीदगी वाला काम करने का मौका अब हम मुसलमानों के पास ख़त्म हो गया। अब तो हर काम करने के लिए हमें फूट फूट कर कदम रखना पड़ेगा कि जो काम हम किए हैं वो काम सही है या गलत है। जी, रस्मी काम करने का वक्त ख़त्म हुआ, इस बात को कान खोल कर सुने। जी, अभी तक हमने बहुत से रस्मी काम किए हैं, नमाज के लिए आते हैं तो दिल में अल्लाह का डर नहीं होता, बल्कि रस्म पूरा करने आते हैं बस। जी, अज़ान 5 वक्त होती है, लेकिन बखुदा वो अज़ानें नहीं होती जो अज़ान हज़रत बिलाल दिया करते थे। सिर्फ रस्में पूरी होती हैं, नमाज 5 वक्त होता है, लेकिन वो सजदे जो बाज़ दफ़ा एक सजदे से ज़िंदगियां बदल जाती थीं, आज हज़ारों सजदे करके बैठ गए लेकिन ज़िंदगी नहीं बदली। सजदों से तेरे क्या हुआ, सदियां गुजर गई, दुनिया तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर। आज तक हमने वो सजदा ना तलाश कर पाए जो सजदा हमारी दिल की दुनिया बदल दे। तो मालूम पड़ा कि अब तक जो काम हम कर रहे थे ये रस्मी था, अब असली काम करने का वक्त आया है। जी, अब असली काम करने का वक्त आया है, अब हमें वक्त के साथ अपने आप को बदलना पड़ेगा, वक्त के साथ हमें अपने आप को ठीक करना पड़ेगा। और जो बात आपके सामने हो उस बात से हमें मकसद निकालना पड़ेगा, वरना वो दिन दूर नहीं कि दुनिया हमसे मकसद हासिल करेगी। अगर हमने बातों का मकसद नहीं निकाला तो फिर दुनिया में हमारा मकसद नहीं रह जाएगा। अगर हमने बातों से मतलब नहीं निकाला तो फिर दुनिया में हमारा फिर कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इसलिए जब बात हो तो बा मकसद होकर समझने की नीयत से और अमल करने की नीयत से सुने। सुनेंगे इंशाल्लाह, इसलिए कि बातें बहुत हो गई, दूसरों के तस्करे भी बहुत हो गए, अब वक्त है अपने आप को ठीक करने का। अब वक्त है कि हम अपने आप को बदलें, वरना फिर दूसरे बदलेंगे, फिर दूसरे हमें ठीक करेंगे। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाएं। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े शायर हैं, बहुत बड़े शायर हैं। इनको शायर मशरिक का खिताब दिया गया। उन्होंने एक शेर कहा था कि वो मुअज्जज थे ज़माने में मुसलमान होकर, और हम ख़ार हुए तारीख़ खुरा होकर। ये शेर हम बहुत पढ़ते थे लेकिन इसके मकसद को नहीं समझ सकते थे। मैंने सोचा कि इस शेर के ऊपर ज़रा सा रिसर्च किया जाए कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने 2 लफ्ज़ों में इतनी बड़ी बात कैसे कह दी कि वो मुअज्जज थे ज़माने में मुसलमान होकर और हम ख़ार हुए। ख़ार के माने हम जलील हुए, हम नीचे आए, हम पस्ती की तरफ आए। अल्लामा इकबाल ने ये 2 टुकड़े कहे, आखिर के मिसरे में ये 2 टुकड़े। पहला मिसरा कि हम ख़ार हुए, हम जलील हुए, दूसरा टुकड़ा तारीख़ कुरान होकर। तो इसी 2 पर आज बात की जाएगी कि हम ख़ार हुए, हम जलील हुए, क्यों हुए, उसकी वजह भी बतलाई कि तारीख़ कुरान होकर। तो इन 2 मिसरों पर आपके सामने बात कही जाएगी। पहला मिसरा हम ख़ार हुए और दूसरा मिसरा तारीख़ कुरान होकर, यानी कुरान करीम को छोड़ने वाले होकर। तो अल्लामा इकबाल ने जो कहा कि हम ख़ार हुए, हम जलील हुए, जी इतना बड़ा दावा
अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने 60 या 70 साल पहले ये शेर कहा था, उस वक्त इतना बड़ा दावा कर दिया कि हम जलील हुए, हम खार हुए जी। आपको ज़बरदस्ती ये बात थोपी नहीं जाएगी कि हम और आप जलील हुए, हम और आप खार हुए, हम और आप नीचे की तरफ आए, लेकिन आपसे पूछा जाएगा कि क्या ये बात हक है, क्या ये बात सच है कि हम जलील हुए हैं, हम खार हुए हैं, हम नीचे की तरफ आए हैं। गौर करने की बात है। तो जब आप बात पर गौर करेंगे तो पता चलेगा कि जब से दुनिया में कलिमा पढ़ने वाले लोगों का वजूद हुआ है, जब से इस दुनिया में कलिमा पढ़ने वाले लोग आए हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से सहाबा का वजूद हुआ है, तो सहाबा की बात तो बहुत ऊंची बात है, सहाबा की बात तो बड़ी ऊंची बात है। उनकी बात को तलाश करना और उनकी बात को सामने बयान करना ये तो बड़ा मुश्किल मसला है। सहाबा का मामला तो ये था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को सहाबा सुनते थे और सुनकर उस बात का निचोड़ निकाल लेते थे। एक मर्तबा अल्लाह के नबी ने फरमाया, यूसिकुमुल उममु अंतदाइया कतदाइल अकलति इला कसातिहा, कि मेरे सहाबा एक वक्त आएगा कि दुनिया की कौमें, दुनिया के लोग तुम्हें इस तरीके से ख़त्म करने के प्लानिंग में एक दूसरे को बुलाएंगे जैसे तुम खाने की दावत दूसरे को देते हो। तो सहाबा इस बात को समझ गए। इन क्यों समझे? इसलिए कि सहाबा दुनिया की वो वाहिद जमात थी जी जिनके अंदर से बुराई दूर थी और जिनके अंदर अच्छाई अच्छाई थी जी। सहाबा दुनिया की वो वाहिद जमात थी जो अखलाक में नंबर एक की थी और जहानत में भी नंबर एक पर थी। लिहाजा सहाबा समझ गए, हम और आप नहीं समझे। क्यों नहीं समझे? गुनाहों की वजह से हमारे दिल इतने सियाह हो गए, गुनाहों की वजह से हमारा दिमाग माऊफ हो गया कि हम अल्लाह के नबी की बात को समझ ना सके। लेकिन सहाबा चूँकि मासूम थे, गुनाह उनसे नहीं हुआ करता था, लिहाजा वो अल्लाह के इतने करीब थे कि वो आपकी बात को समझ गए। इस बात का मतलब क्या निकलता है, इस बात से मकसद क्या निकलता है, सहाबा समझ गए। हमें और आपको समझना पड़ेगा कि अल्लाह के नबी ने जो फरमाया कि दुनिया की ताकतें तुम्हारे खिलाफ ऐसी आएगी जैसे तुम्हें एक दूसरे को खाने की दावत देते हो, इसका मतलब क्या है जी? इसका मतलब ये है कि एक आदमी खाने के लिए जब दूसरे को दावत देता है तो ये दावत बगैर तकल्लुक के देता है, वो दावत देने में किसी किस्म का तकल्लुक महसूस नहीं करता, वो दावत देने में किसी किस्म की घबराहट महसूस नहीं करता कि कौन क्या कहेगा, बल्कि बेतकल्लुफ होकर दावत देता है जी। और अगर हो सकता है कि जिसको दावत दिया जा रहा है वो तकल्लुफ महसूस करे, लेकिन दावत देने वाला तकल्लुफ और डर महसूस नहीं करता, और अगर जिसको खाने के लिए बुलाया जा रहा है वो भी ऐसा हो, कैसा हो? जाहिस की किताब किताबुल बुखला, उसके अंदर एक बखील का वाक़या ज़िक्र किया गया कि एक बखील नहर के पास बैठकर खाना खा रहा था, उसको भूख लगी तो खाते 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 वक्त एक आदमी नहर के उस तरफ से, नहर छोटी सी थी, तो एक आदमी नहर के उस तरफ से गुज़र रहा था, तो इसने ये सोचकर उसको दावत दी कि नहर के इस तरफ मैं खा रहा हूँ और वो उस तरफ है, अगर दावत दूँ तो भी नहीं आएगा, लिहाजा उसने कहा अरे भाई खाना खा ले। तो वो खाने वाला भी इसका इससे भी ख़तरनाक था, उसने पैंचे वाइचे ऊपर चढ़ाने लगे और नहर में अपना पाँव डाल दिया कि चलो भाई, भाई ने दावत दी है उसकी दावत कबूल करें। लिहाजा जैसे उसने अपना पैर नहर के अंदर डाला तो वो बखील था, उसके दिल में बात आई कि यार मैंने इसको इसलिए कहा था कि ये नहर के उस तरफ है, मुमकिन है नहीं आएगा, लेकिन ये तो मेरे से भी ख़तरनाक निकला, ये तो आने के लिए आमादा हो गया। उसने कहा अरे भाई कभी कभी ऐसा भी कर लिया कर कि बातों का जवाब बातों से दे दिया कर, अमल करके दिखाने की क्या ज़रूरत है।
तो कभी कभी खाने वाला ऐसा हो तो होता है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कही कि एक वक्त एक आदमी खाना खा रहा हो और खाते वक्त अगर वो किसी को दावत देता है कि आओ भाई खाना खा लो, तो ये दावत देने में किसी किस्म का डर महसूस नहीं करता। मतलब ये था अल्लाह के नबी का कि एक वक्त आएगा कि दुनिया की कौमें तुम्हें इस तरह ख़त्म करने की साजिश करेगी और वो एक दूसरे को दावत देगी तो वो दावत देने में पे तकल्लुफ होकर दावत देगी, डरेगी नहीं। साहबा इस बात को समझ गए, फौरन सवाल किया, ये अल्लाह के रसूल क्या हमारी तादाद कम होगी, क्या उस वक्त हम कम हो जाएंगे? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नहीं, तुम कम नहीं होंगे। और जिस वक्त साहबा से अल्लाह के नबी ने ये बात कही थी उस वक्त मदीना तजिबा के अंदर साहबा की तादाद 10 से 15 हज़ार थी। अगर मुअर्रिखीन के हवाले से बात कहूँ तो 5 से 10 हज़ार थी, यानी इतनी सी कम तादाद वाले सहाबा क्या सवाल करते हैं हमारी तादाद कम हो जाएगी। और हज के मौके पर 1 लाख के ऊपर सहाबा की तादाद पहुंची, जो 1.25 लाख के करीब करीब मानी गई जो हज में शरीक हुए। तो इतनी सी कम तादाद वाले सहाबा पूरी दुनिया के ताकत के सामने डराने वाले बन गए थे। जब उनके सामने ये बात कही गई कि मेरे सहाबा दुनिया की कौमें तुम्हें इस तरह बुलाएगी जिस तरीके से तुम दावत देते हो एक दूसरे को, तो सहाबा को लगा कि शायद हम कम हो जाएंगे, हमारी तादाद कम हो जाएगी। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया बल अंतुम यौमइज़िन कसीरून, तुम्हारी तादाद कम नहीं होगी बल्कि तुम्हारी तादाद बहुत हो जाएगी, लेकिन तुम्हारी हैसियत गुस्सा उनका गुस्सा इस सैल रौ का पानी, सैलाब का पानी, नाले का पानी तेज़ी से बह रहा हो और उसके ऊपर कोड़ा करकट झाग वगैरह जो बह रहे होते हैं, तो जिस जैसी हैसियत उस कोड़े करकट की होती है ऐसी हैसियत मुसलमानों की हो जाएगी। जी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जुमला कहा गुस्सा उनका गुस्सा इस सैल यानी रौ का पानी सैलाब का पानी तेज़ी से बह रहा हो और जिस तरह उसके ऊपर कोड़े करकट की हैसियत होती है उस तरीके से तुम्हारी हैसियत हो जाएगी, इसमें भी बलागत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात तो निराली हुआ करती थी ना, इसमें भी बलागत है। तशबीह ये है कि अगर सैलाब का पानी जिस तरफ बह रहा हो तो जो कोड़ा करकट उस पानी के साथ बह रहा होता है उस कोड़े करकट के अंदर इतनी ताकत नहीं होती कि वो सैलाब के रुख के खिलाफ चले, इतनी ताकत नहीं होती। अल्लाह के नबी के फरमान ये है कि जिस तरीके से कोड़ा और करकट सैलाब के पानी के रुख के ख़िलाफ़ नहीं जाता, हे मेरे सहाबा एक वक्त आएगा कि दुनिया की कौमें तुम्हें जिस तरफ लेकर जाना चाहेंगी जिस रुख पर लेके जाना चाहेंगी तुम्हारे अंदर इतनी हैसियत नहीं होगी कि तुम उस रुख के ख़िलाफ़ चल सको। सहाबा समझ गए। फिर आगे फरमाया वलयंज़िअन्नल्लाहु फी सुदूरिकुमुल बहावत मिनकुम, और फिर अल्लाह तुम्हारे दुश्मन के दिल से तुम्हारा रौब निकाल देगा और फिर तुम्हारे दिल में वलयक़्ज़िफन्नल्लाहु फी क़ुलूबिकुमुल वहना कमज़ोरी पैदा कर देगा। मल वहनु या रसूल अल्लाह, कमज़ोरी क्या है? तो आपने फरमाया हुब्बुद्दुनिया व कराहियतिल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत को ना पसंद करना, मौत से घबराहट। जी ये ऐसा मजमून है कि जिसके समझने के लिए काफ़ी है कि अल्लाह के नबी सहाबा से कह रहे हैं और सहाबा सुन रहे हैं। जी अल्लाह के नबी ने कहा कि ऐसा वक्त आ सकता है, तो सहाबा को ताज्जुब हुआ क्योंकि सहाबा के सवाल बता रहे हैं कि उनके लिए ऐसे वक्त का आना कोई आसान बात नहीं थी, इसीलिए सहाबा को ताज्जुब हुआ कि ऐसा वक्त कैसे आ सकता है। तो हम सहाबा की बात करें कि वो इतने मुअज़्ज़ज़ थे, वो अख़लाक़ की किन बुलंदियों पर थे, वो इज़्ज़त के किन इंतहा पर थे, ये तो बड़ी मुश्किल बात है ना। जी सहाबा-ए-कराम इज़्ज़त के उस इंतहा पर थे,
वो सहाबाए कराम किरदार की उन बुलंदियों पर थे कि हम और आप सोच नहीं सकते कि एक सहाबी जिसके चलने से लगता था कि अब गिरेगा तब गिरेगा, ऐसा सहाबी बड़े से बड़े ऐवान में जाकर, बड़े से बड़े ताकतवरों के सामने जाकर अल्लाह का पैगाम पहुंचाकर तने तनहा जाकर आ जाता था, हजारों का लश्कर रहकर भी उस तने तनहा सहाबी का मुकाबला नहीं कर सकता था। तो हम कहें कि वो इज्जत के किन बुलंदियों पर थे, ये तो बड़ी मुश्किल बात है। वो इतने इज्जत के बुलंदी पर थे, वो इज्जत के उन बुलंदियों पर थे कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा दोम है, आपकी हुकूमत तिहाई दुनिया पर है। आपके बारे में मुअर्रिखीन ने लिखा है कि जब आप अमीरुल मोमिनीन बने थे उस वक़्त जब आपको बैतुल मुकद्दस की तरफ से दावत मिली थी कि आप आए और बैतुल मुकद्दस के बारे में अमान नामा लिख कर दें, तो अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उमर बिन खत्ताब ने मदीने से चले हैं तो उनकी जो जाहिरी हालत थी, मुअर्रिखीन ने लिखा है कि जाहिरी हालत ऐसी थी कि जो कपड़ा पहने हुए थे उस कपड़े पर 12 पेवंद लगे थे। कितने पेवंद लगे थे? 12 पेवंद लगे थे। और मदीने के बाहर जब आपने कदम रखा है तो दुनिया का बादशाह, तिहाई दुनिया पर हुकूमत करने वाला, जिसका सिक्का जमीन से जमीन, हवा भी उसकी बात को माना करता था, जिसकी हुकूमत जमीन पर भी थी और जिसकी हुकूमत पानियों पर भी चला करती थी, ऐसा अजीम बादशाह जब मदीने से बाहर कदम रखा है तो कोई फौज का लश्कर लेकर नहीं गया, कोई 400, 500 और 1000 सवारियों के साथ और शह सवारों के साथ मदीने के बाहर नहीं निकला, बल्कि एक घोड़ा था, एक ऊंट था और रफीक़े सफ़र भी वो था जो आपका खादिम था, और बारी बारी आप सवार होते थे। और इस ज़ाहिरी हालत में, इतनी कमजोर सी जाहिरी हालत में कि दुनिया का बादशाह अब मदीने के बाहर निकला है, होना तो यह चाहिए था कि लश्कर के साथ निकलता, लेकिन वो कपड़ा भी ढंग का नहीं पहना था बल्कि 12 पेवंद लगे थे। ऐसी कमजोर सी हालत में जब हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब ने मदीने से बाहर कदम रखा था तो किसरा और ईरान के ऐवानों में घबराहट तारी हो गई थी कि आज उमर ने मदीने से बाहर कदम रखा है, देखो क्या होता है। ये था इज्जत का वो मकाम जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से इंसानों के गुरोह को मिला था, जिसको दुनिया सहाबा के नाम से जानती है। तो हम यूं कहें कि वो कितने बुलंद थे, वो कितने अजीम थे, वो अखलाक के किन बुलंदियों पर थे, ये तो बड़ी मुश्किल बात है। आप सहाबा का वाक़या छोड़ें, थोड़ा और नीचे आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से तशरीफ़ ले जाने के 1000 साल के बाद तुर्की में खिलाफत उस्मानी कायम हुई। उस वक्त के सुल्तान, सुल्तान आज़म उनका नाम है, सुल्तान कानूनी से भी वो जाने जाते हैं। उनके ज़माने का वाक़या मुअर्रिखीन ने लिखा है कि उस ज़माने में इस्लामी सल्तनत के दबदबे का ये आलम था कि अगर एक मुसलमान किसी ईसाई के गांव में, अल्फाज पे गौर करना, घर नहीं, गाँव में एक मुसलमान वाहिद जिसकी कोई हैसियत नहीं होती थी, एक मुसलमान जिसका कोई नाम नहीं होता था, वो मुसलमान अकेला वाहिद अगर ईसाई के किसी गांव में मेहमान होता था तो पूरी रात गिरजाघर का घंटा नहीं बजा करता था कि आज मुसलमान है, लिहाजा उसका एहतराम करना। तो हम इज्जत के उस बुलंदी पर थे, हम तो वो थे जी। फिर यूं कहना कि सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अलैहि मजमईन की बात करना, ये तो बड़ी मुश्किल बात है जी। 1000 साल के बाद भी हमारा ये मकाम था, अल्लाह के नबी के दुनिया से तशरीफ़ ले जाने के बाद, ये 1000 साल के बाद का वाक़या है जी, कि हमारे नाम से पूरी पूरी रात गिरजाघर का घंटा नहीं बजा करता था जी। और ये सदियों तक चला, बहुत कुछ था हमारे पास जी, बहुत इज्जतें थीं, बहुत ताकतें थीं, बहुत शानो शौकत थी, और ये 10 साल 20 साल नहीं था बल्कि सदियों तक चला, बहुत दूर तक चला। बिलाखिर वो दौर भी आया
और नीचे उतरे तो वो दौर भी आया कि वो खिलाफत उस्मानिया ख़त्म हुई, और ख़त्म ही नहीं हुई, बिलाखिर वो इतनी कमज़ोर हुई कि ख़त्म हो गई। लेकिन ख़त्म होने से 60 साल पहले का वाक़या, उस वक्त के सुल्तान अब्दुल हमीद रहमतुल्लाह अलैह, जो खिलाफत उस्मानी के सबसे कमज़ोर सरबरा माने गए थे, उनके पास जब यहूदियों का वफद आया और कहा कि आप हमें फ़लस्तीन दे दें, तो मुसलमानों का जो सबसे कमज़ोर सरबरा माना जाता था सुल्तान अब्दुल हमीद, उसने ये जवाब दिया कि तुम बैतुल मुकद्दस मांग रहे हो, अगर तुम मुझसे बैतुल मुकद्दस की एक टोकरी मिट्टी भी मांगो तो मैं तुम्हें नहीं दूंगा, चे जाए कि बैतुल मुकद्दस तुम्हें दे दूँ। ये 9वीं 19वीं सदी हिजरी का वाक़या है जी। तो हम बुलंदी पर थे और कहाँ थे, और किस किरदार पर थे, और किन जगहों पर थे, ज़रा हम गौर करें, और आज गौर करें कि हम कहाँ खड़े हैं, किस दलदल में खड़े हैं जी। तो बातों से समझ में आया कि क्या हम जलील हुए, क्या हम खार हुए? अरे बोले हुए या नहीं हुए, कहाँ थे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उमर बिन खत्ताब अकेले निकले हैं तो ऐवानों में खलबली मची है, कहाँ थे जी? ज़ाहिरी हालत कितनी कमज़ोर थी कि जो कपड़ा पहना था वो बंदा, उस कपड़े पर 12 पेवंद लगे थे, इसके बावजूद रोब का ये आलम था कि ऐवानों में मशवरे हुआ करते थे कि आज उमर ने मदीने से बाहर कदम निकाला है, देखो आज लगता है कि पूरी दुनिया को फतह करेगा जी। तो कहाँ थे? आज हम खार हुए, आज हम जलील हुए, आज हम पस्ती की तरफ गए हैं, गए नहीं गए जी। उसकी मिसाल सुनिए कि हम जलील कैसे हुए। अल्लाह, चंद साल पहले जब हम पढ़ाई करते थे, उस वक्त अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ात है, दुनिया के तमाम महज़्ज़ब इंसानों के लिए सबसे मुहतरम ज़ात है, उस ज़ात की तौहीन की गई और बार बार की जाती है, वो एक मुस्तकिल मसला है। लेकिन दंगमार के उस कार्टूनिस्ट ने जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ फिल्म बनाया, उस वक्त पूरी दुनिया में कोहराम मच गया, और वो एक बड़ा फितना था, वो इतना बड़ा फितना था कि 60 मुल्क मुस्लिम मुल्क के हुक्मरानों ने उस मुल्क के सदर से कहा था कि तुम इसको गिरफ़्तार करो, तुम इसको क्या करो, गिरफ़्तार करो। लेकिन इसके बावजूद ऐसा नहीं है कि ये हुक्मरानों ने अपने तरफ से पूरी ताकत नहीं लगाई, बल्कि इनके पास वसाइल थे, इनके पास हुकूमतें थीं, इनके पास ताकतें थीं, और पूरी वसाइल लगाए। उन्होंने चाहा भी कि वो शख्स गिरफ़्तार हो, ये नहीं कहता कि नहीं चाहा, बल्कि चाहा, इसके बावजूद वो गिरफ़्तार नहीं कर सके। क्यों नहीं कर सके? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्सा उनका गुस्सा इस सैल, सैलाब का पानी उस तरफ बह रहा हो तो तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं होगी कि तुम इस तरफ आ सको। दुनिया उस तरफ जा रही है, कौमें उस तरफ जा रही हैं, तो मुसलमानों के अंदर इतनी ताकत नहीं होगी कि वो इस तरफ आ सके जी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान कि दुनिया के लोग तुम्हारे खिलाफ इस तरीके से लोगों को जमा करेंगे, दावत देंगे, जैसे तुम खाने के लिए दावत देते हो, बिल्कुल ये मंजर, बिल्कुल ये मंजर हमने 2001 में देखा था। उस वक्त हम छोटे थे, लेकिन जो बड़े होंगे उनको मालूम होगा वो क्या मंजर था। जब अफगानिस्तान के लिए सदर बुश ने पूरी दुनिया को चैलेंज किया था और पड़ोस मुल्क के सदर को फ़ोन भी किया था और क्या कहा था, कहा था कि ऐसा करो, या तो हाँ या तो ना, दो में से एक जवाब देना है, या तो हमारे दुश्मन हो या हमारे साथ हो, बस यही दो रास्ते हैं जी। वो मुल्क के मौजू और हालात पर नहीं जाता, मैं इशारा कर रहा हूँ, उस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमान खामोश थे, और वो ऐसे वक्त में हुआ, इस ज़माने में हुआ, जिस ज़माने में बातें जाहिर हो जाती हैं, जिस ज़माने में बातें दुनिया के सामने आ जाती हैं, और हमारे सामने हमारे भाइयों के ख़िलाफ़ मुहिम चलाई गई, और हम देखते रह गए, और हम देखते ही ना रहे, बल्कि हम अपने उन भाइयों को मारने की उस मुहिम में शरीक हुए, जिसको अल्लाह के नबी ने फरमाया, गुस्सा उनका गुस्सा इस सईल, रौ का पानी उस
तरफ जा रहा हो, गटर का पानी उस तरफ जा रहा हो, तो मेरे सहाबा उन मुसलमानों के अंदर इतनी ताकत नहीं होगी कि वो इस तरफ आ सके। तो आप सोचें कि हम और आप कहाँ खड़े हैं, किस दलदल में फंसे हैं। हम तो वो थे कि हम ना होते तो ये इंसान दरिंदे होते, आदमी होते मगर जिंदा ना मुर्दा होते, लेकिन अफसोस कि हमने अपने आप को भूल गए, हमने अपने आप को भुला दिया। ये जो मसला है ना तारीख़ कुरान होकर, ये तो अगले हफ्ते इंशाल्लाह बयान किया जाएगा, लेकिन हम खार हुए, हम जलील हुए, हम नीचे आए, और इतने नीचे आए कि हमारे नबी के साथ, हमारे नबी के खिलाफ तौहीन की गई और हम खामोश रहे। हम इतने जलील हुए कि हम पूरी दुनिया की ताकत मिलकर भी उस एक शख्स को गिरफ्तार न कर सके। जी, तो ये हाल हमारा हुआ, क्यों हुआ? इसलिए हुआ कि हमने कुरान करीम से वाबस्ता निकाला है। इसीलिए कुरान करीम नाजिल होने के बाद कुरान ही वो किताब है जो इज्जत का और जिल्लत का मदार बना है। मदार किसे कहते हैं? जिस पर चीज़ें घूमती हैं। अगर इज्जत चाहिए तो कुरान करीम के अंदर आपको और हमें घूमना पड़ेगा, और अगर जिल्लत चाहिए तो कुरान करीम को छोड़ दें, जैसा कि आज हमने किया और हम जलील हुए। जी, इसीलिए मैंने शुरू में कहा कि रस्मी काम करने का वक्त ख़त्म हुआ। अब हम मुसलमानों के पास इतना वक्त नहीं है कि हम अब उसूल के साथ रस्मी काम करें। वो काम करने का वक्त ख़त्म हुआ, अब असली काम करने का वक्त शुरू हुआ है। अब हमें हर काम करने के लिए नज़रसानी करना पड़ेगा कि क्या जो कर रहे हैं वो सही है या गलत है। इसीलिए मेरे भाइयों, मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ, दरख्वास्त ये है कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस घर में हम बैठे हैं, इस घर की पहले फ़िक्र करें। क्या करें? इस घर की फ़िक्र करें। जी, आप देखें माशाल्लाह मजमा काफ़ी है। जी, यहाँ से लेकर बाहर तक और बाहर से लेकर अभी ऊपर तक, लेकिन फिर भी नौजवान अभी आ रहे हैं, फिर भी नौजवानों का ये आलम है कि वो अभी आते हैं। तो ये क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ कि दिल के अंदर से अहमियत ख़त्म हुई, दिल के अंदर से अहमियत ख़त्म हो गई। और जिस चीज़ की अहमियत ख़त्म हो जाती है फिर वो काम रस्मी तौर पर होता है, असली तौर पर नहीं होता। जी, इसलिए रस्मी काम करने का वक्त ख़त्म हुआ, अब असली काम करने का वक्त शुरू हुआ है। अब हमें असली काम करना है, अब हमें ये करना है कि दुनिया वाले लोग हमें कुछ भी कहें, हमें सबसे पहले अपने रब को राज़ी करना है। रब नाराज़ होगा तो फिर मुसीबतें आएंगी, रब नाराज़ होगा तो मुसीबत का पहाड़ लाया जाएगा, रब नाराज़ होगा तो फिर हम कुछ भी तस्बीह करें वो सब होगा जो अल्लाह के नबी ने हदीस पाक में इरशाद फरमाया है। गुस्सा उनका गुस्सा इस सईर कि जब रब नाराज़ होगा कि दुनिया की कौमें तुम्हें जिस तरफ लेकर जाना चाहेंगी, तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं होगी कि तुम इस तरफ आ सको। अभी चंद महीनों पहले का वाकया, लास्ट वाकया बताकर ख़त्म करता हूँ कि एक सियासतदान जिसकी कोई हैसियत नहीं, जिसकी कोई ताकत नहीं, उस शख्स ने अजान के ऊपर आवाज़ उठाई और उससे बड़े बड़े ताकतवर मुसलमान हुक्मरान मौजूद, लेकिन इसके बावजूद उस शख्स की बात को लेकर पूरे हिंदुस्तान से फजर की अजान बैंड कर दी गई। गुस्सा उनका गुस्सा इस सईर, दुनिया तुम्हें जिस रुख पर लेके जाना चाहेंगी, तुम्हारे अंदर इतनी ताकत नहीं होगी कि तुम इस तरफ आ सको। गुस्सा उनका गुस्सा इस सईर। इसलिए अब हमें अपने आप को मजबूत करना है। मजबूत सिर्फ बदन से आदमी नहीं होता, मजबूत सिर्फ पैसों से नहीं होता, बल्कि असल मजबूती बातिन तरीके से होता है। हमारा रब्त हमारे रब से मजबूत हो जाए, और उसके लिए जो सबसे पहली सीढ़ी है वो नमाज है। वो क्या है? नमाज है। इसीलिए आज देखें कि उम्मत का एक बड़ा तबका नमाज से गाफिल है, और बातें क्या करते हैं, संगे मरमर पे चलेंगे। जी, अपनी मिट्टी पे चलने का एक अल्लामा इकबाल ने एक शख्स से कहा, उस शख्स ने संगे मरमर की बात करता था अल्लामा इकबाल के सामने, और लंगड़ा था वो शख्स, जो शख्स लंगड़ा था वो अल्लामा इकबाल के सामने बात करता था कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, मैं संगे मरमर पे चलूँगा। तो अल्लामा इकबाल ने बड़ा अच्छा जवाब दिया, अरे बेवकूफ़, अपनी मिट्टी पे चलने का तरीका सीख, वरना संगे मरमर पे चलेगा तो फिसल जाएगा।
तो लंगड़ा है, संगमरमर पे चलने की बात करता है, वहाँ तो फिसला होता है। इसलिए अपनी मिट्टी पे चलने का तरीका सीख, पहले अपना रब्त अल्लाह से मजबूत करो, बाद में बातें करना तो कामयाब होगे, वरना बातें ही रह जाएगी, कामयाबी कुछ नहीं होगा। इसीलिए सबसे पहले अपना रब्त अपने रब से मजबूत करें, और उसका वाहिद तरीका मेरे नबी ने फरमाया कि नमाज है। नमाज जब बंदा पढ़ता है तो उसके ज़रिए उसका रब उससे खुश होता है, उसके रब से उससे वाबस्तगी होती है, रब से करीब होता है। और जब बंदा रब से करीब होता है तो फिर दुनिया की ताकतें उसका कुछ नहीं कर सकती। तो सब अमल करेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला अमल की तौफीक